दोस्तों, अमेरिका का मशहूर होवर डैम नहायत ही दिलचस्प और हैरत अंगेज़ मंज़र पेश करता है। अगर आप डैम के किनारे पर खड़े होकर पानी की किसी बोतल से पानी नीचे गिराएं, तो पानी नीचे जाने के बजाय वापस ऊपर की तरफ आता है और ये मंज़र नहायत ही दिलचस्प और हैरत अंगेज़ है। ऐसा महसूस होता है कि यहाँ पर ग्रेविटी एग्जिस्ट ही नहीं करती, लेकिन जबकि हकीकत में देखें तो इसकी असल वजह ये है कि यहाँ पर डैम के इर्द गिर्द हवा का दबाव इस कदर ज़्यादा है कि हवा किसी भी नीचे जाने वाली चीज़ को वापस ऊपर की तरफ धकेल देती है। यहाँ पर हर साल बहुत से लोग सिर्फ इस मंज़र को एक्सपीरियंस करने के लिए आते हैं।